सब्सक्राइब करें स्पीड इलेक्ट्रिशियन चैनल को, इस लाल बटन को दबा के और इस बेल आइकन को दबाएं सबसे पहले नई वीडियो पाने के लिए, और लाइक बटन भी दबाएं। दोस्तों, मैं पंकज आज आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा ये पंखे में नए बेरिंग डालने हैं और कैसे डालेंगे हम नए बेरिंग। ये आप देखें, ये देखें 2 बेरिंग हैं। ये पंखे में लगा के देखें हमने, थोड़ा सा फ्री है इसमें, और हम थोड़ा सा टाइट करके देखेंगे कैसे टाइट होगा। और ये देखें आप, दोनों बेरिंग नए हैं और इसमें हम आपको 1-2 टिप बताएंगे, वो भी आप करके देख सकते हो। तो ये थोड़े ढीले हैं, तो ढीले का हम जुगाड़ देखते हैं, क्या जुगाड़ होना चाहिए इसमें। ये देखें, इसमें हमने कपड़े लगा के देखा है, ये कपड़े लगाने से टाइट हो गया। इधर टाइट था इसमें, ये देखें। इसकी मोम की वीडियो बनाई थी, आपको नहीं देखी हो तो आप पीछे देख सकते हैं, या आई बटन में भी हम दे देंगे। ये देखें। तो इसमें अब हम क्या करेंगे, इसमें भरेंगे हम ग्रीस, जिससे कि इसकी कोन निकाल लेते हैं। ये देखें, इसमें कंपनी की ग्रीस भरी होती है, जो कंपनी से आती है, और उसमें ग्रीस कम भरी रहती है। तो अब हम इसमें ज़्यादा ग्रीस भर रहे हैं, ज़्यादा ग्रीस भरेंगे और जब आपको दिखाएंगे। तो ये देखें, ये किर्लोस्कर कंपनी का ग्रीस है, इसको हम भरते हैं। ये देखें, इसको हम ढक्कन में बेरिंग ठोक दिए हमने, और इसी के अंदर ऐसे दबा के भरते हैं, जिससे कि इसमें दबा दबा के हम ग्रीस भर देते हैं, जो अंदर तक दूसरी तरफ भी इसमें ग्रीस चला जाए। देखें, इस तरीके से आपको इसमें ग्रीस भरनी है। कोई भी नया बेरिंग होता है उसमें आप इस तरीके से ग्रीस भर सकते हो, और हमें ग्रीस भर के ही पंखे को फिट करना चाहिए। या कोई भी चीज़ ले लो हम जिसमें नए बेरिंग डालने हैं, तो उसमें हमें अलग से ग्रीस भर देनी चाहिए। और जो हाई स्पीड के होते हैं 2800 चक्कर, उसमें कई बार ऐसा होता है कि हम उसमें ग्रीस भरेंगे तो आवाज़ बन जाती है, क्योंकि जो हमारे पास ये कैस्ट्रॉल कंपनी की ग्रीस है, फिर भी ये वो वाली लोकल ग्रीस नहीं हो पाती। तो इसमें कुछ ना कुछ मिक्सिंग रहती है, तो इस वजह से वो उसमें आवाज़ हो जाएगी। जो हाई स्पीड की होते हैं तो उसमें आवाज़ करने लगते हैं। तो आप जेन्युइन बेरिंग लो और जेन्युइन बेरिंग बिना ग्रीस के ऐसी ठोक दो, उसमें कभी भी आवाज़ नहीं होने की। तो ये देखें, ये 1400-1500 चक्कर रहते हैं इसके, तो इनमें हम ग्रीस भर के डाल देते हैं। इसमें कोई दिक्कत नहीं करता और कोई आवाज़ नहीं करते, तो इन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है दोस्तों, तो ये देखें, ये इस तरीके से है, इस तरीके से हम ग्रीस भर दिए हैं दोनों उसमें, और ये बीच में है तो इसे भी निकाल देंगे पेपर की मदद से, और हमें दबा दबा के इसमें ग्रीस भर देनी है। और फिर इसके बाद इसका जो कैप है और इसके ऊपर दोबारा लगा देना है, जिससे कि हमारी ग्रीस बाहर ना निकले, और आगे के लिए ये बेरिंग हमारे लाइफ टाइम काफ़ी टाइम तक आगे चलेंगे, मतलब डबल लाइफ हो जाती है ग्रीस भरने से। ये देखिए, हम पेपर की मदद से इसको जो फालतू ग्रीस भर गया है इसके बीच में, वो निकाल लेते हैं। तो जैसे कि हमने इसमें कपड़ा ठोका है, तो कपड़े की जगह हम इसमें एक कली होती है, जो रांगा होता है शोल्डर, वो उस पर करवा लेते हैं। बाहर जो रेडिएटर वाला होता है, रेडिएटर वेल्डिंग करता है, वो इस पर कली कर देता है बेरिंग के ऊपर, जिससे कि ये टाइट हो जाते हैं। आप वो भी करा सकते हो, पर ये इसमें हमें टाइम लग रहा है, इस वजह से हमने कपड़ा ठोक लिया है। ये कपड़ा बिल्कुल हल्का है, जिससे कि ज़्यादा कटा हुआ नहीं था, इसलिए कपड़े का काम चल गया। जो ज़्यादा कटा हुआ हो तो आप उसमें कली लगा सकते हो, और बेरिंग के ऊपर सीट बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, कली लगा के कर सकते हो। तो ये देखिए, इसकी हमने सील लगा दी है, बेरिंग की सील। अब ये हमारी बेरिंग नए के नए हो गए और ग्रीस की ग्रीस भर गई, जिससे कि इनकी मजबूती और लाइफ बढ़ गई है। तो ये देख सकते हैं आप, ये देखें, आप कोई भी पंखा फिट करो या उसमें बेरिंग डालो तो इस तरीके से करके देखना, तो आपको बेरिंग कितना टाइम चलेगा वो आपको दिखेगा। तो ये देखिए पंखा, इसमें पंखा हमने लगा दिया बेरिंग, ये देखें ठोक रहे हैं, पर ये पंखा हीट हो रहा है, ये देख सकते हैं आप, ये पंखा थोड़ा हीट हो रहा है। तो हम इसे फिट करते हैं
और आपको फिट करके दिखाएंगे पंखे कैसे फिट होते हैं। और हमने खोलने की वीडियो दिखाई थी, उसका आई बटन में लिंक दे देंगे। और पहले ऊपर ढक्कन में फिट करके और फिर इसका ये कड़ा लगा के, जिसे रिंग कहते हैं, ये भी लगा कर पंखे को घुमा के चेक कर लेना चाहिए कोर हमारी पूरी बैठी है नहीं बैठी। देखिए पूरी कोर बैठी है हमारी और पंखा सही घूम भी रहा है। और नीचे का ढक्कन लगा दिया अब हमने। अब हम इसे लगा के पेंच टाइट कर देंगे। ये देखें हमारा बढ़िया घूम रहा है, ये बढ़िया चल रहा है। और जो थोड़ा बहुत कोई दिक्कत करता है तो हथौड़े की मदद से थोड़ी चोट मार के जो एडजस्टिंग हो जाती है बेरिंग वेरिंग की, वो कर सकते हो आप। और पंखा बिल्कुल बढ़िया चलेगा आपका, ठीक है जी। और इसे हम एक बार आपको बिजली पे भी चेक करके देख सकते हैं, जैसे कि इस पर हमने हथौड़े की चोट मारी है ठोकने पे, क्योंकि जब बेरिंग वो हो गए तो थोड़े टाइट हो गए थे, तो उस वजह से चेक करके देखेंगे। ये देखें अब ये पंखा हीट हो रहा था, उसकी वजह से अर्थिंग हो गया। इसे अब हम वाइंडिंग करेंगे, फिर दोबारा फिट करेंगे। हमने आपको दिखा दिया। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।